तो क्या हाल है पब्लिक, आज हमने एक न्यू वीडियो बनाई है जिसमें आप देखेंगे कि हम एक न्यू फोटो की एडिटिंग करने वाले हैं, वो भी एक लाइट रूम के ऊपर। बस आपने पूरी वीडियो को तवज्जो से देखना है और जैसे ही हम इसकी एडिटिंग करते हैं आपने वैसे अपनी फोटो को अच्छे DSLR और अच्छे फोन से भी ज्यादा ही कड़कदार बना सकते हैं। अगर आप इससे दिलचस्पी रखते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को शेयर कर दो, सब्सक्राइब चैनल को कर दो, नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे।